ये जी लेटेस्ट वीडियो है स्टार गले की। ये आप देख सकते हैं आज गुजरात में मुसलसल तकरीबन 45 मिनट से बारिश लगी हुई है और पानी खड़ा है रास्तों में। ये आप चेक करें, मैंने भी गाड़ी इधर घुसा कर गलती कर ली है, मगर मजबूरी थी, थोड़ा सा काम था तो उसकी वजह से आना पड़ गया। ये बाइकें बंद हैं, फैमिलीज के साथ हैं और बाकी अभी मोबाइल में आपको वो चीज़ नज़र नहीं आ रही जो मुझे आ रही है, मगर आप देख सकते हैं कि पानी बहुत ज़्यादा है। ये आप बाइक से अंदाज़ा लगा लें। बाकी अल्लाह खैर करे। तो मैं तो यही बोलूँगा कि गुजरात में रहने वाले बंदे जो है आज गाड़ी वगैरह का इस्तेमाल ना करें और प्लीज़ गाड़ी अपनी बाहर मत लेके आए, वरना हमारी तरफ फंस जाएंगे। अगर फंस गए तो काम ख़राब हो जाएगा और लाखों का नुकसान भी हो सकता है। बाकी देखें, फिर हम मजबूरी बन की हुई है, क्या कर सकता बंदा। ये पीछे गाड़ी धक्के लगा कर आए हैं लोग। ये गुजरात का इलाका शाहीन चौक यानी कि स्टॉप गला है। ये आप देखें, ये बुजुर्गों को देख सकते हैं। गाड़ी रुके ना तो फिर तो कोई मसला नहीं, अगर रुक जाए तो फिर काफ़ी नुकसान हो सकता है गाड़ी को। तो रेल साहब आगे बहुत ज़्यादा पानी गला और ये ऊपर आप चेक कर सकते हैं, ये लोग एंजॉय कर रहे हैं या आई थिंक पता नहीं, मगर बहुत ये एंजॉय कर रहे हैं बारिश में ऊपर बैठ कर। और हम पता नहीं क्यों इधर फंस गए हैं। तो ये स्टेटस आपको नहीं पसंद है।